हेलो फ्रेंड्स, सबका गुड मॉर्निंग। नेक्स्ट जन जेसीबी नया ब्लॉग में सबको स्वागत है फिर से। और आज तो आप लोग देख पा रहे हो मेरा पीछे मेरा जेसीबी महाराज खड़ा हो चुके हैं। हम लोग क्वारी पे आए हैं, अभी लोडिंग का काम चलेगा आज। और हम लोग का काम तो फ्रेंड्स जानते हैं आप लोग, सिर्फ काटिंग करना है, मिट्टी लोडिंग करना है, टिप्पर में भरना है, कोई तालाब उलाब भरना है, खोदना है, वही इस तरह जेसीबी का खुदाई चल रहा है। और ये देखिए कितना सारा जंगल मेरा पीछे, ये क्वारी बना चुके हैं हम लोग। और पीछे तरफ भी जाएंगे काट काट के। और मैं आप लोग को एक बात कहना चाहता हूँ कि पहले मेरा साथ जो हेल्पर था वो अभी नहीं है मेरा पास, वो तो निकल गया हम लोग का पास से, कोई दूसरे जगह पे जाके मशीन ऑपरेट कर रहा है। अभी नया बंदा आ चुके हैं मेरा साथ, इसका नाम समीर, वही ब्लॉग बना रहे हैं अभी हम लोग का। तो चलिए अभी ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, गाड़ी भी आ चुके हैं, टिप्पर अभी लोडिंग करना है, आप लोग देखिए। हम लोग के यहाँ पर अभी काम चालू हो गया है और टिप्पर भी आ चुका है और जेसीबी भी आ चुका है। अब लोडिंग होगा। ये देखिए फ्रेंड, चालू हो गया है, अभी लोड करा जाएगा।
अच्छा भी आप लोग देख पा रहे होंगे, क्योंकि ये देखिए कितना सारा लोग काम कर रहा है, रोड बना रहा है भाई, चल रहा है यहाँ पर काम रोड का। और दूसरी तरफ देखिए रोलिंग चल रहा है, रोलर मार रहा है कॉम्पैक्शन। ये देखिए आप लोग देखिए यहाँ पर तमाम जुरकदम से काम चल रहा है भाई। अभी रोलर वाइब्रेटर मार रहा है, देखो। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जेन जेसीबी का ब्लॉग आज इतना ही। अगर मेरे ब्लॉग्स को अच्छे लगे तो ज़रूर लाइक करें, और मेरे चैनल पे नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। कोशिश करेंगे कि अच्छा ब्लॉग दिखाने के लिए। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।